Hey all, welcome back to our channel Academic Maker. I'm Dr. Nazir Hassan. Today we're going to talk about diversification of business. Before starting, I'd like to know how you all are spending your time along with your family, loved ones, and I hope you all of you must be supporting the government instructions which have been given related to COVID-19 for the safety and security of the country. Today I'm going to discuss about the point diversification of business, why they do, what are the factors, what are the types of diversification of business, and hota kyun hai, kaise hota hai. So coming to the point, and before coming to the point, I'd like to make an appeal to all of you. Please obey the instruction of Government of India, which have been provided by the Ministry of Health, your district authorities, state authorities, WHO. And try to cooperate the state government, central governments. Diversification. What is diversification? आप किसी काम को कर रहे हैं, particularly किसी काम को कर रहे हैं. इस काम को करके आप अपने आप को divert कर रहे हैं. जैसे मैं इससे पहले मैं जब videos में live classes नहीं लिया करता था, I mean when I was taking classes into university, तो मैं कभी भी camera के सामने आकर के इस तरीके से मैंने नहीं पढ़ाया. अब ये जो पढ़ाने का जो नया तरीका है, विच इज रिलेटेड टू वेयर एज वी आर यूजिंग ICT, इंफॉर्मेशन कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, वेयर एज वी आर यूजिंग इट, ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ द रिसोर्सेज, वेयर एज एंटायर वर्ल्ड इज यूजिंग दिस टेक्नोलॉजी रिलेटेड टू देयर एसेंशियल वर्क्स, दिस इज कॉल्ड डाइवर्सिफिकेशन. एक चीज जो कर रहे हैं उसमें कुछ नया एड ऑन करना या उसमें कुछ मिक्सअप करना. सो वॉट इज डाइवर्सिफिकेशन? Broadening or enlarging product lines by introducing new product to the existing product line or existing product range. मतलब आप जो production कर रहे हैं किसी भी product का, services का, उसको broad करना और बढ़ाना, enlarge करना, उसमें कुछ नए product range को add करना, नए product lines को add करना, that is called diversification. ये company कब करती है? जब उसको समझ में आता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या मार्केट में कोई भी एंटिटी नहीं है, वो आने वाली है, या अपॉर्चुनिटी बहुत है, या उसके करंट बिजनेस में उसको समझ में आता है कि हाँ बहुत अच्छा एक अपॉर्चुनिटी है जो उसे छूट रहा है, या जो चीज़ें उसने आउटसोर्स करके रखी हुई हैं, वो चीज़ें, वो सर्विसेज, वो फैसिलिटीज, वो जब दूसरे ऑर्गेनाइजेशन उसे कमा रहे हैं, तो यहाँ पर होता है डाइवर्सिफिकेशन ऑफ द फंड. Will be under diversification of the business. We'll be understanding it with the relevant example, diversification of business. Usse pehle, main aapko types of diversification batata hun. And again, we'll be coming out with an example, relevant example. Char tarike ke diversification hote hain. First, horizontal. Second, vertical. Third, concentric. Fourth, heterogeneous. Kai baar ye sawal aata hai. What is centric diversification? What is heterogeneous diversification? आपको दी ए बी सी डी एम सी क्यू टाइप के क्वेश्चंस दे देंगे, कुछ ऑप्शंस देंगे, और उसमें आपको आइडेंटिफाई करना होता है कि कौन सा डाइवर्सिफिकेशन ऑफ फंड बिजनेस है. देखा गया है कि हर बार कुछ ना कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इसमें एग्जाम्स में, आपके एम कॉम में, बी कॉम में, कॉम्पिटेटिव एग्जाम लाइक एनईटी, नेट, और कई तरीके के एग्जाम्स में ये सवाल पूछे जाते हैं. हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिफिकेशन क्या होता है? न्यू प्रोडक्ट लाइन और सिंगल प्रोडक्ट ग्रुप कस्टमर दे डोंट like arrival of new product. Company focus on the customers like their product. अब यहाँ पे आपको समझने की कोशिश करना है एक relevant example से, उसको मैं अभी बताऊंगा. हम सभी एक ऑटोमोबाइल कंपनी को बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं जिसका नाम है हीरो होंडा. दिस कंपनी वॉज अर्लियर वर्किंग इन इंडिया विद अ ब्रांड हीरो होंडा. Now they have get separated. Hero अलग हो चुकी है, Honda अलग हो चुका है. Both of them are manufacturing their separate entity, separate products with a different separate product name. और ये एक लंबा समय चला. आपने देखा होगा कि Hero में एक गाड़ी हुआ करती थी, Hero Honda में एक गाड़ी हुआ करती थी Splendor. Splendor Plus आया. Splendor Plus के बाद उसमें कई versions में add on होते चले गए. But this was the bike which was very much popular among the consumers.
हीरो होंडा का ये जो प्रोडक्ट था स्प्लेंडर, स्प्लेंडर ये जब चल रहा था तो कंपनी ने जब स्प्लेंडर प्लस लेके आई कंपनी, तो उसने उस पर डाइवर्सिफिकेशन किया। डाइवर्सिफिकेशन क्या मतलब, सेम प्रोडक्ट लाइन पे, सेम प्रोडक्ट रेंज पे उसने और बढ़ाया। अब ये समझने की आप कोशिश करना, हीरो होंडा में कई गाड़ियां हुआ करती थी, सीबीजेड एक्सट्रीम, हीरो होंडा सॉरी स्प्लेंडर, पैशन, और ये तीन चार ब्रांड प्रोडक्ट मुझको याद है, आई होप आपको और ज्यादा याद होगा। तो जो सीबीजेड वाले कस्टमर हुआ करते थे, जो सेगमेंट हुआ करते थे, वो एक अलग एज ग्रुप थी, उनका पेइंग कैपेसिटी अलग था, उनका पर्पस अलग हुआ करता था, उनका स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग अलग हुआ करता था। तो सबसे पहले उसने स्प्लेंडर अपने लो से टारगेट कस्टमर्स के लिए बनाया, देन पैशन बनाया जो थोड़ा अपर सेगमेंट के लिए बनाया, सीबीजेड उससे अपर सेगमेंट के लिए बनाया। तो जो कस्टमर स्प्लेंडर में जाया करता था वो सीबीजेड में वो नहीं गया, उसको सीबीजेड का प्रोडक्ट, सीबीजेड की सर्विसेज भले अच्छी हो बट वो नहीं पसंद आए, या तुरंत फ्रिक्वेंटली वो चेंज नहीं किया। वो स्प्लेंडर से उसके चेंज ऑफ मूड की वजह से उन्होंने स्प्लेंडर प्लस लिया। हॉरिजॉन्टल का मतलब कस्टमर वो प्रोडक्ट में चेंज बदलाव पसंद नहीं करता है, उसमें अपग्रेडेशन जरूर हो सकता है, बदलाव पे नहीं एक्सेप्ट करता है। तो जो कस्टमर जो स्प्लेंडर के फैन हैं उनको अगर आप सीबीजेड देंगे तो दे विल नॉट लाइक इट, सेम एज एप्लीकेबल टू द सीबीजेड एक्सट्रीम। सीबीजेड एक्सट्रीम में सबसे पुराना एक मॉडल हुआ करता था जिसमें इंडिकेटर्स हुआ करते थे, वो पहले जो सबसे पहली गाड़ी आई थी, मुझे भी काफी ज्यादा पसंद आया था वो, बिकॉज उसका ग्रिप काफी अच्छा था, वो गाड़ियों को काफी पसंद गया, देन अपग्रेड करते हुए सीबीजेड को बार बार अपग्रेड किया गया। बट उसके जो कस्टमर्स, जो पुराने वाले कस्टमर्स थे, वो नए वाले प्रोडक्ट के साथ दोनों को कंपैरिजन करते हैं। तो दिस इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिफिकेशन, मतलब आप जो प्रोडक्ट बना गए हैं, जो सर्विसेज बना गए हैं, उसमें और एक्सपैंड करते हैं, बट छोटा सा कस्टमर उसमें नए अराइवल्स, नई चीजें को पसंद नहीं करता है बहुत ज्यादा। दिस इज कॉल्ड हॉरिजॉन्टल। हॉरिजॉन्टल का मतलब दिस वन, सेम लाइन पे प्रोडक्ट, सेम लाइन पे वो चेंजेस करती है, दिस इज कॉल्ड डाइवर्सिफिकेशन ऑफ हॉरिजॉन्टल। सेकेंड, वर्टिकल डाइवर्सिफिकेशन के बारे में हम बात करते हैं। व्हाट इज वर्टिकल डाइवर्सिफिकेशन? एक्सपेंशन ऑफ प्रोडक्ट लाइन टू रिड्यूस कॉस्ट ऑफ रिडक्शन और आउटसोर्सिंग कॉस्ट। अब इस चीज को आप समझने की कोशिश करेंगे, एक्सपेंशन ऑफ प्रोडक्ट लाइन, रिड्यूस प्रोडक्ट कॉस्टिंग ऑफ प्रोडक्शन, इस चीज को अब एक चीज को आप समझने की कोशिश करेंगे और बहुत अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे। अगर हीरो होंडा देखती है कि वो जो सीट बना रही है, जो गाड़ी में लग रहा है, सपोज द टेक द एग्जांपल ऑफ सीबीजेड एक्सट्रीम, जो सीट उसमें यूज हो गया है, वो एक्स वाई जेड कंपनी को देती है कि आप सीट बनाओ या टायर बनाओ। उसने देखा कि ये जो आउटसोर्सिंग के बिजनेस है या जो चीजें हैं उस पर जिस कंपनी को दिया गया है आउटसोर्सिंग का काम, वो कंपनी अच्छा खासा मुनाफा कमा गई। हीरो होंडा सेम मैन्युफैक्चरिंग पे आती है, यस वो उन्होंने काम करना चालू भी कर दिया है, वो मैं बताऊंगा आपको कैसे, और बोलती है कि अब ये प्रोडक्ट हम मैन्युफैक्चर करेंगे। इट मींस कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो है कंपनी का, जो अगर उसने सीट किसी और से वो खरीद गई थी, तो डेफिनेटली जो मैन्युफैक्चरर था उस सीट का, जिसको 10 रुपया लगते थे, वो उसको हीरो होंडा को 11 रुपया में बेच रहा था। अब अगर हीरो होंडा खुद उसको बनाती है तो उसको कॉस्टिंग आता है 10 रुपया, तो उसका कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट चुका है ओवरऑल इन दैट पर्टिकुलर प्रोडक्ट। इसको आप अच्छे तरीके से समझने की कोशिश करेंगे, इट मीन्स कि लाइक सीट उन्होंने खुद बनाना चालू कर दिया, सीट बना करके और एक्सपेंशन कर दिया, तो उन्होंने प्रोडक्ट लाइन और बढ़ा दिया। दिस इज कॉल्ड वर्टिकल डाइवर्सिफिकेशन। वर्टिकल डाइवर्सिफिकेशन तो याद रखेंगे, हॉरिजॉन्टल जो आपका घर, आपके घर की एक एग्जाम्पल के जरिए से वर्टिकल को आप याद करेंगे, पॉल खुट्टा जो आपके घर के बाहर लगा है, स्ट्रीट लाइट, दैट इज कॉल्ड वर्टिकल। हॉरिजॉन्टल आपका जो घर है वो हॉरिजॉन्टल है, इस तरीके से। कई बार दिक्कतें होती है कि हॉरिजॉन्टल कौन सा हुआ, वर्टिकल कौन सा हुआ। नेक्स्ट, सेंट्रिक। व्हाट इज सेंट्रिक? इनलार्जिंग प्रोडक्शन टेक्नोलॉजिकल स्किल्स टू एनहांस द प्रोडक्शन ऑफ सेम प्रोडक्ट लाइन। अब सेंट्रिक, आप कुछ प्रोडक्ट को बना गए थे, आपने अपने लोगों के स्किल्स को बढ़ाया, आपने किसी एक स्पेसिफिक सेगमेंट पे फोकस किया और अपने प्रोडक्शन को बढ़ाया, जिसमें आप अपने लोगों का टेक्निकल स्किल बढ़ाया और प्रोडक्शन को बढ़ा लिया। जैसे
आपने देखा होगा कि जितने भी कंपनी ऑटोमोबाइल कंपनीज है, दे डू आरएनडी वर्क्स, रिसर्च एंड डेवलपमेंट वर्क्स। मैं वर्टिकल के बारे में एक और चीज एड ऑन करूंगा थोड़ी देर बाद आपको। सेंट्रिक वो स्किल्स आरएनडी रिसर्च ये सारी चीजें इसलिए करते हैं क्योंकि वो अपने बिजनेस को बढ़ाना चाहते हैं विद द यूज ऑफ टेक्निकल स्किल्स, विद द यूज ऑफ अपग्रेडेड नॉलेज। आई मीन सेंट्रिक किसी एक खास चीज पे। आपने ध्यान दिया होगा कि कंपनीज काम करती है ऑटोमोबाइल कंपनी में माइलेज के ऊपर, और कई बार नई गाड़ियां जो लॉन्च करती हैं वो बार बार इस चीज को क्लेम करती हैं दैट यस आवर माइलेज हैज बीन इंक्रीज्ड। उसके पीछे यही होता है, सेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन इसी को कहते हैं, जहां पे वो रियली आरएनडी करते हैं, रिसर्च करते हैं और अपने प्रोडक्शन को बढ़ाते हैं। अब बात करते हैं हेटरोजोनियस डाइवर्सिफिकेशन। अब आप ये समझने की कोशिश करना, हेटरोजोनियस होमोजोनियस होमोजीनियस हेटरोजीनियस यस। तो हेटरोजीनियस प्रोडक्ट वो होते हैं, होमोजीनियस वो होता है जो सेम तरीके की चीजें होती है, हेटरोजीनियस अलग अलग। हीरो होंडा मोबाइल बनाने वाली कंपनी, सॉरी ऑटोमोबाइल बनाने वाली कंपनी थी, उसने डाइवर्सिफिकेशन कर दिया अपना प्रोडक्शन का, एंड दे लॉन्च अ फ्रिज इन टू द मार्केट, अ मोबाइल इन टू द मार्केट। सो दिस इज कॉल्ड हेटरोजीनियस प्रोडक्ट डाइवर्सिफिकेशन। अभी वह फिर से क्विक रिव्यू करते हैं और एक छोटा सा एग्जांपल के साथ वाइंड अप करेंगे। हॉरिजॉन्टल डाइवर्सिफिकेशन वो होता है जहां पे सेम प्रोडक्ट लाइन चल रहा होता है और उसमें कंपनी कुछ छोटा सा डाइवर्सिफिकेशन करती है, मतलब जो करंट कस्टमर्स हैं उनको सेटिस्फाइड करती है और उनको अपग्रेडेशन देती है सेम प्रोडक्ट लाइन पे, उसमें कोई चेंजेस नहीं करती है, कस्टमर नए प्रोडक्ट को एक्सेप्ट नहीं करना चाहता है। दूसरा वर्टिकल, एक्सपेंशन ऑफ द प्रोडक्ट लाइन टू रिड्यूस द कॉस्ट। जैसे कि अगर कोई प्रोडक्ट वो आउटसोर्स करके बनवाती थी, उस पर जो कंपोनेंट का यूज होता है वो प्रोडक्ट अगर वो खुद से मैन्युफैक्चरिंग कर लेती तो दिस इज कॉल्ड वर्टिकल डाइवर्सिफिकेशन। तीसरा सेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन, अपने प्रोडक्ट को अपग्रेड करती है और किसी स्पेसिफिक प्रॉब्लम पे काम करके जिसमें स्किल और टेक्नोलॉजी का यूज करती है और उसका परफॉर्मेंस बढ़ाती है, प्रोडक्ट रेंज बढ़ा लेती है, छोटा सा उस प्रोडक्ट की क्वालिटी को अपग्रेड कर लेती है, दैट इज कॉल्ड सेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन। हेटरोजीनियस डाइवर्सिफिकेशन, हेटरोजीनियस डाइवर्सिफिकेशन वो होगा जिसमें कंपनी अपने प्रोडक्ट जिस प्रोडक्ट रेंज पे काम कर रही है उससे डाइवर्ट करते हुए एक नए प्रोडक्ट पे काम करना चालू करती है, उसको बोलते हैं हेटरोजीनियस डाइवर्सिफिकेशन। मैंने वर्टिकल एक्सपेंशन में आपको एक और चीज बताई थी कि कंपनीज जो है वो अगर वो इंजन बना रही है, जैसे मैंने सॉरी सेंट्रिक में ये आएगा आपका कि अगर कोई कंपनी इंजन बनाने वाली कंपनी है जो होंडा है या हीरो है, वो अपने अपने अपनी अपनी गाड़ियों का इंजन बना रही है, तो आपने कई बार देखा होगा कि हीरो होंडा बोलती है कि रिकमेंडेड इंजन ऑयल दैट इज सविता, जिसको बोलते हैं सार ग्रुप भी बोला जाता है, सविता ग्रुप से है वो सैफसॉल। तो आपने बोला देखा होगा कि रिकमेंडेड प्रोडक्ट सैफसॉल, उस पे वो उनके बुक पे लिखा होता है, गाड़ियों पे लिखा होता है। इसका ये सेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन का एक पार्ट होता है कि वो अपने इंजन पे काम करती है और एक ओईएम पार्टनर बना लेती है एक कंपनी को जो इंजन ऑयल सप्लायर होते हैं और एज पर देयर इंजन स्टैंडर्ड्स दे डू मैन्युफैक्चर द प्रोडक्ट एज पर देयर स्टैंडर्ड्स। दिस इज कॉल्ड सेंट्रिक डाइवर्सिफिकेशन। दैट्स ऑल फॉर टुडे। वी आर गोइंग टू मीट ऑन अगेन नेक्स्ट वीडियो। Till then, stay tuned. Thank you very much.